हेलो गाइस, हम आ गए न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन। राधा की मम्मी पापा गांव जा रहे हैं। राजा कौन है ये तो दिखा दे बहुत। राधा ये रे, दिखा दिया था ना तुझे। वो शॉर्ट में की ना क्या देख लो जाए ना, बाथरूम है नहीं इधर। और मम्मी पापा को वही छोड़ के हम यहाँ आ गए। मम्मी भी कह रही है ये कर रहा है। ये देख, ये राधा है। तो कोरे कौन है हम?